दोस्तों, यह बैल बहुत वफादार है, लेकिन इसका मालिक इसके साथ सही व्यवहार नहीं करता। जब देखो, बैल को मारता रहता है और डांटता रहता है और पूरे दिन खेत में काम करवाता है और खाने के लिए बहुत कम चारा देता है। ऐसे ही एक दिन आदमी बैल को डांट रहा था कि अचानक उसकी तबीयत खराब हो जाती है और वह जमीन पर गिर जाता है। ये सब देखकर बैल घबराकर अपने मालिक को कंधे पर बैठाकर शहर के अस्पताल ले जाता है, जहां डॉक्टर आदमी को इंजेक्शन लगाते हैं। कुछ देर बाद आदमी ठीक हो जाता है और उसे अपनी गलती का एहसास होता है। ये क्या, आपने इस बैल के लिए अभी तक एक लाइक नहीं